Hello students, we will continue our chapter number 4 in computer, that introduction to Word 2016. That day I have given you instruction about how to start Word and what are the components of Word window. Today before starting I have opened the page to show you more. Okay, then we have seen that how to create new document and entering text. Okay, if you have not watched the video carefully, previous video, you go and see first. Okay, then you have get idea how to create a new document. Okay, today in this session we will know about the editing of documents, how to edit a document. Okay, here last session we have entered text humne kiya tha. Okay, then now abo text edit kaise karte hain. Okay, so while typing text in a document, we want to add text. Okay, we want to delete text, shift a part of text from one area to or another location to one location to another. और वो text को क्या बोलते हैं? Editing. जो हम delete करते हैं, add करते हैं, shift करते हैं, उसे बोलते हैं editing. Okay. Before learning edit text, let us see how to select first. So before it, you have to see the how to select the text. Okay, so just keep the cursor. देखो cursor यहाँ blink कर रहा है. Okay, मैंने यह first में रख दिया. भी यहाँ blink कर रहा है. मतलब ये this is ready. So press your left button. Okay, then drag the mouse. Okay, so place the cursor where you want and then drag the left button, press and drag the mouse from where you want to select it. Jitna select karna hai usme maine kar diya. To ye blue line aa gaya hai and that means I have selected. Ab next, what is adding new text? Okay, ye to hua selecting text. Done. Then adding new text. So place the cursor at the point. Suppose इसके बाद मेरी line छूट गई है afternoon के बाद, तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पे cursor रख दूंगी. Okay, so this is blinking means from now we can start. Okay, where we want to add the new text, insert there. Okay, and start typing the new text. Like I will type, it was a sunny day. Full stop. तो मैंने यहाँ पे add कर दिया text को. ठीक है, जहाँ पे आपको चाहिए वहाँ पे add करो. यहाँ 2 के बीच में मेरे मुझे oblique 3 चाहिए. मैंने यहाँ cursor रखा और दे दिया और लिख दिया. Okay. Dancing. The okay, it's all about selecting and editing new tab. Now I want to delete. मुझे यहाँ पे कुछ wrong लगा तो I want to delete. अब हम erase में नहीं कर सकते, हम क्या करेंगे, deleting text. Okay, what how can we use, we can delete the text or the character by pressing either delete or backspace. आपके keyboard में नंबर्स की के ऊपर एकदम टॉप लाइन पे F1 F2 की लिखा, वहाँ लास्ट में देखो डिलीट लिखा है, उसके नीचे बैक स्पेस लिखा है. तो वो डिलीट क्या होता है, रिमूव होता है. ओके, एंड बैक स्पेस भी डिलीट ही होता है, तो वो डिलीट में ही आता है. ओके, लाइक अब मुझे ये इट वाज अ सनी डे नहीं चाहिए. ओके, तो मैं यहाँ पे कर्सर रखूँगी. ओके, आई विल प्लेस अ कर्सर, लुक इट इज ब्लिंकिंग, मैं इस कर्सर में हुई है. तो मैंने बैक स्पेस दबाया तो ये डिलीट हो गया, बैक स्पेस दबाया. अब अगेन आई विल राइट, इट वाज अ सनी डे. ओके, देन आपको और भी ऑप्शन है, यू प्लेस द कर्सर
सिलेक्टेड फर्स्ट, ओके मुझे नहीं चाहिए ये, देन डिलीट की बटन दबा दो, तो ये क्या हुआ, डिलीट हो जाता है सी, ओके डिलीट। तो ये बैक स्पेस एंड डिलीट दोनों एक ही ऑप्शन यूज होता है, पर डिलीट में आप सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हो और बैक स्पेस पे वन बाय वन वो डिलीट होगा। ओके देन कॉपिंग एंड मूविंग टैग्स, कॉपी और मूव कैसे करते हैं हम, वो एक प्लेस से अनदर प्लेस पे, कट कॉपी पेस्ट कवर। तो पहले हम देखेंगे कॉपिंग टैग्स, हम कॉपी कैसे करेंगे, नाउ व्हाट हाउ विल टू कॉपी, अगर मेरे को जो डुप्लीकेट अगर सेम टू सेम चाहिए वो जो टैग्स, ओके तो व्हाट आई डू, फर्स्ट वी हैव टू सिलेक्ट इट, ओके सिलेक्ट द टैग्स, मुझे द म्यूजिक से चाहिए तो मैं क्या करूँगी, इसे मैं ड्रैग करके सिलेक्ट करूँगी, ओके हो गया। देन क्लिक ऑन द कॉपी ऑप्शन, हियर कॉपी ऑप्शन दिया, ओके ये कॉपी करेगा इन फ्लिपकार्ट ग्रुप और होम टैब, होम टैब में देखो है ना, होम टैब है, ये कॉपी कॉपी हो गया, ठीक है। देन प्लेस द कर्सर एट द पॉइंट वेयर द कॉपी टेक्स्ट, ओके क्लिक द प्रेस ऑप्शन ऑफ द क्लिप पेस्ट ऑप्शन इन द क्लिपकार्ट ग्रुप इन द होम टैब, ओके तो यहाँ पे मुझे अब सेकेंड यहाँ पे मुझे चाहिए, ओके यहाँ मुझे चाहिए जो मैंने सिलेक्ट करके कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट है ऑप्शन, पेस्ट कर आ गया। वन मोर टाइम यू वॉन्ट टू सी, ओके उसके बाद मुझे द डांसर से सिलेक्ट करना, तो मैं पहले सिलेक्ट करूंगी इसे, ओके हियर कॉपी, देन नेक्स्ट लाइन जहाँ पे मुझे प्लेस करना है एंड पेस्ट, डन, ये हो गया कॉपी एंड पेस्ट। देन मूविंग टैग्स, ओके ये कॉपी पेस्ट हो गया, अब मूविंग टैग, द कट कमांड इज यूज टू रिमूव द टैग्स from its original position and the paste command used to put the tags at the new position, ठीक है। कट क्या करना है, ये मुझे कट करके मैं नेक्स्ट लाइन में लिया तो मैं वहाँ डिलीट भी कर सकती हूँ और इधर मैं रख भी सकती हूँ, ओके और पेस्ट जो है वही सेम कमांड को यूज होता है जो टैग्स हमें चाहिए, ठीक है। अब मूविंग टैग्स कैसे होगा, सिलेक्ट द टैग्स टू मूव इन द न्यू ऑप्शन, अब मैं इसे मुझे इसे मूव करना है तो आई विल सिलेक्ट इट, ओके दिस क्लिक ऑन द कट ऑप्शन, ये कट ऑप्शन है, ये मैंने सिलेक्ट किया कट, ओके देन प्लेस द कर्सर एट द पोजिशन वेयर द टैग्स इज टू मूव, क्लिक द पेस्ट ऑप्शन एंड क्लिक ऑन द, ओके अब मुझे यहाँ पे कट करके मुझे यहाँ पे प्लेस करना है, यहाँ पे मूव करना था जो नेक्स्ट लाइन में लिखा, मुझे यहाँ सुटेबल लगा तो मुझे यहाँ मूव, मैं कर्सर पहले प्लेस करूँगी फिर यहाँ पे पेस्ट ऑप्शन है तो वहाँ पे पेस्ट कर दूँगी, डन यहाँ पेस्ट हो गया, ओके देन अंडू एंड रीडू, ये अंडू है ये रीडू है, सो अंडू कमांड इज यूज टू कैंसल और रोल बैक द प्रीवियस एक्शन, ये मैंने अंडू दबाया, ओके जो पहला वाला था वही आ जाएगा, देखो यहाँ पे मैंने कॉपी पेस्ट किया था तो ये पहले वाला आ गया, ओके एंड रीडू मतलब जो है वो, ये था पहला तो मैंने अंडू किया, अंडू कहा जाता है प्रीवियस जो था वही, ओके फॉर एग्जांपल वी जस्ट डिलीटेड द वर्ड, ओके एंड सपोज आई हैव डिलीटेड द वर्ड आफ्टरनून, सो आई वांट टू अंडू इट, मुझे फिर से चाहिए तो मैं अंडू करूँगी तो वो आ जाएगा, एंड रीडू मतलब जो हम देखो अंडू हुआ था तो अंडू पहले था, रीडू मतलब जो हमने किया, ओके स्टूडेंट आई होप दिस मच यू हैव नो हाउ टू सिलेक्ट मूव पेस्ट कट, ओके नाउ व्हाट वी विल डू,
in our next session, that is saving a document and closing a document and opening a existing document. So till students, till this, you just try, you can do it or not. Okay, this much for all today. Thank you everyone.